एक कुत्ता गली में आराम से हड्डी चबा रहा है। अचानक एक बंदर पेड़ से कूद कर आता है। कुत्ता गुस्से में, ओए, ये मेरी हड्डी है, दूर हट। बंदर मस्ती में, अरे भाई, मैं हड्डी नहीं खाऊंगा, मैं तो तुम्हारी हड्डी से गिटार बजाऊंगा। बंदर हड्डी उठाकर गिटार की तरह बजाने लगता है। कुत्ता भौंकते भौंकते नाचने लगता है। कुत्ता गुस्से में भी मजाक में, अबे